सर्दियों के आते ही बच्चों को खांसी, नजला, जुकाम, एलर्जिक और साइनस जैसी प्रॉब्लम हो जाती है, जिसमें ह्यूमिडिफायर इज द बेस्ट ऑप्शन। तो मैंने अल जयद गैलेरिया का ये ह्यूमिडिफायर फौरन ऑर्डर कर। इसके साथ आपको मिलता है USB केबल और साथ ही 3 किस्म की फ्रेग्रेंसेज, ऊद, सबाया एंड डिजायर। ये तीनों फ्रेग्रेंसेज आपके रूम को कर देंगी बहुत ज्यादा फ्रेश। इस ह्यूमिडिफायर को आप 1 क्लिक के साथ ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसमें आप शामिल करेंगे साफ पानी, फिर साथ ही अपनी पसंद के फ्रेग्रेंस के कुछ ड्रॉप्स ऐड करेंगे, कनेक्ट कर देंगे किसी एडाप्टर या फिर लैपटॉप के साथ। तो फिर अभी अपने बच्चों की नींद को बनाए पुरसुकून और इसे ऑर्डर करें अल जयद गैलेरिया की वेबसाइट से।